दोस्तों अगर आपकी गाड़ी चलती हुई खिड़कियां इतनी ज़्यादा आवाज़ करती है तो इसका एक सिंपल आइडिया मैं आपको दे रहा हूँ। गाड़ी की जो डोर है उसको, ये जो रबड़ होता है ना, इस रबड़ पे आपको क्या करना है, जो गाड़ी से मोबिल होता है, जो इसके इंजन ऑयल जो निकलता है गाड़ी का, वो पुराना मोबिल आपको लेना है और कपड़े में लगाकर या कोई कॉटन में लगाकर इस पूरे जो रबड़ है इस पे आप अप्लाई करें। उसके बाद आप देखना ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर भी आप अप्लाई करें ताकि ये पूरा नमी पकड़ जाए और उसके बाद कोई भी आवाज़ गाड़ी के अंदर नहीं रहेगी।